बारा माहा माज महला पंजवा कर चौथा इक योंकार सत्गुर्परसाद फलगुण अनदु पार जना हर सजण प्रक्टे आए संत सहाई राम के कर किरपा दिया मिलाए सेज सुहावी सर्ब सुक हुन दुखा नाही जाए इच्छ पुनी वडपागनी वर पाया हर राए मिल सहिया मंगल गावही गीत गुविंद अलाए हर जेहा अवर न दिसाई कोई दूजा लवे न लाए हलत पलत सवारियन नहे चल दितियन जाए संसार सागरते रखेयन बहुड न जन में ताए जेहवा एक अनेक गुण तरिनानक चरणी पाए फलगुण नितसा लाहिये जिसनों तिलना तमाए जिन जिन नामते आया तिन के काज सरे हर गुर पूरा आरा देया दरगहे सच खरे सरब सुखानिद चरण हर पौजल बिखम तरे प्रेम पगत तिन पाईया बिख्या नाहिं जरे कूड गये दुबिधानसी पूरन सच परे पार ब्रह्म प्रभसेव दे मन अंदर एक तरे माहदिवस मूरत पले जिसको नदर करे नानक मंगे दरसदान किर्पा करो हरे अर्थ सर्दी की रुत की कडाके की सर्दी के बाद बहार फिरने पर फागुन के महीने में लोग होली इत्यादिक और रंग तमाशों के साथ खुशिया मनाते हैं पर फागुन में उन जीव इस्त्रियों के अंदर आत्मिक आनंद पैदा होता है जिनके हिर्दे में सज्जन हरी प्रतक्ष आबसता है पर मात्मा के साथ मिलने में सहायता करने वाले संत जन महर करके उन्हें प्रभु के साथ जोड देते हैं उनकी हिर्दे सेज सुंदर बन जाती है उन्हें सारे ही सुख प्राप्थ हो जाते हैं फिर दुखों के लिए उनके हिर्दे में कहीं रत्ती भर भी जगा नहीं रह जाती है। उन भागशाली जीव स्त्रियों की मनोकामना पूरी हो जाती है। उन्हें हरी प्रभूपती मिल जाता है। वह सत्संगी सहेलियों के साथ मिलके गोविंद की महिमा के गीत अलाप करते ह आत्मिक अनन्द पैदा करने वाली गुर्बानी गाते है परमात्मा जैसा कोई और उनकी बराबरी कर सकने वाला कोई दूसरा उने कहीं दिखता ही नहीं है उस परमात्मा ने उन सत्संग्यों का लोक पर लोक सवार दिया है उन्हें अपने चर्णों में लगन लीनता वाली ऐसी जगा बक्षी है ऐसा स्थान बक्षा है जो कभी डोलती नहीं है प्रभू ने संसार समुद्र में से उन्हें हाथ दे कर रख लिया है जन्मों के चक्र में दुबारा उनकी दोड़ भाग नहीं होती है हे नानक कहे हमारी एक जीव है प्रभू के अनेक ही गुण है हम उन्हें बयान करने के लायक नहीं है पर जो जीव उसकी चर्णों में पढ़ते हैं उसका आस्रा देखते हैं वह संसार समुद्र से पार हो जाते हैं फागुन के महीने में खोली आदी और अनेक रंग तमाशों के बीच आनंद ढूणने की बजाए सदा उस परमात्मा की महिमा ही करने चाहिए जिसे अपनी उपमा कराने का रती भर भी लालच नहीं है बलकि इसमें हमारा जीवों का ही भला है भला है भला है धन गुरुनानक जिस जिस मनुष्य ने परमात्मा का नाम जपा है उनके सारे कारज सफल हो जाते हैं जिनोंने प्रभू को पूरे गुरू को आराधा है वह सदास्थिर रहने वाले प्रभू की हजूरी में सही रहते हैं प्रभू के चरण ही सारे सुकों का खजाना है जो जीव चरणों में लगते हैं वह मुश्किल संसार समुद्र से सही सलामत पार हो जाते हैं उन्हें प्रभु का प्यार प्रभु की भगती प्राप्त होती है, माया की तृष्णा की आग में वह नहीं जलते, उनके व्यर्थ जूटे लालच खत्म हो जाते हैं, उनके मन से भटकना दूर हो जाती है, वह मुकमल तौर पर सदा स्थिर हरी में टिके रहते हैं, वह अपने मन में एक परम जोत परमात्मा को बसा कर सदा उसका स्मरण करते रहते हैं, जिन पर प्रभु की मेहर की दृष्टी होती है, जिन पर प्रभु मेहर की नजर करता है, अपने नाम की दात देता है, उनके वास्ते सारे महीने, सारे दिन, सारे महूरत ही बढ़िया हैं, हे हरी, म नहरकर मैं नानक तेरे दर से तेरे दिदार की दात मांगता हूँ. रुफिव्ले वेकूवची और टेरे पनुवाएल स्नुवाइस।। जानुवाइस। रूल से लिख एको सब्सक्राइबन ओंदायोर से चानुवाइस।। थे। छूवर ARE फ holding है, जो रैकूशन् सब्सक्राइस। रौब गहा हुरिस टिख नविध भ चीरे घिज of reincarnation. I have only one tongue, but your glorious virtues are beyond counting. Nanak is saved, falling at your feet. In Falgun, praise him continually, he has not even an iota of greed. Those who meditate on the Naam, the name of the Lord their affairs are all resolved. Those who meditate on the perfect Guru, the Lord incarnate they are judged true in the court of the Lord. The Lord's feet are the treasure of all peace and comfort for them. They cross over the terrifying and treacherous world ocean. They obtain love and devotion, and they do not burn in corruption. Falsehood has vanished, duality has been erased, and they are totally overflowing with truth. They serve the Supreme Lord God and enshrine the one Lord within their minds. The months, the days, and the moments are auspicious for those upon whom the Lord casts his glance of grace. Nanak begs for the blessing of your vision, O Lord. Please, shower your mercy upon me.